أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Students, welcome to the fifth session after the midterm and our topic is validity and reliability in research Validity اور reliability کیا چیزیں ہیں basically جب بھی آپ کسی research کو دیکھتے ہیں تو ہر پڑھنے والے کو دیکھنے والے کا پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ کیا میں اس ریسرچ پہ اعتبار کر سکتا ہوں کہ نہیں تو اس کو مزید آگے ڈیوائیڈ کریں تو یہ اعتبار کہہ لیں یا ریلائے کہہ لیں یہ دو پارٹس میں ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے پہلا پارٹ یہ کہ یہ جو اس نے اپنی ریسرچ ڈیزائن کی ہے اور اس میں مختلف ویریبلز ہیں کیا اس نے تمام ویریبلز کو اسی طرح میجر کیا ہے جس طرح یہ کہہ رہا ہے ان ادر ورڈز وہ آپ کا انسٹرومنٹ جو تھا یا کوسچنئر جو تھا وہ ٹھیک تھا کہ نہیں وہ وہی چیزیں میجر کر رہا تھا جو آپ میجر کرنا چاہتے ہیں یا جو آپ کلیم کر رہے ہیں کہ آپ میجر کر رہے ہیں یا کہیں آپ نے کچھ اور تو میجر کرنا نہیں شروع کر دیا جیسے آپ کو کہا جائے کہ آپ امپلائیز کی موٹیویشن دیکھیں کسی آرگنائزیشن میں اور آپ اس کی موٹیویشن دیکھتے ہوئے کچھ ایسے سوال پوچھیں جس سے پتہ لگے کہ وہ اوبیڈینٹ ہے تم اپنے باس کی بات مانتے ہو کہ نہیں تم جب باس آتا ہے تو کھڑے ہو جاتے ہو کہ نہیں تو یہ اوبیڈینس ہے آپ کو میجر کرنے کو کیا کیا کہا گیا تھا موٹیویشن تو یہ قریب قریب چیزیں ہیں لیکن یہ اس کو میجر نہیں کر رہا جو کہا گیا تھا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو وہ چیز میجر کرنی جو چاہیے تھی وہ نہیں کر رہا تو اٹ از ناٹ ویلڈ ویلڈیٹی کم ہے اس کی اسی طرح دوسرا سوال پھر یہ پوچھا جاتا ہے کہ یہ جو ریسرچر ہے کیا یہ کنسسٹنٹ انفارمیشن لے کے آیا ہے یعنی ایسا تو نہیں کہ 10 لوگوں نے کہا کہ اے بڑا فیکٹر ہے بی کی کنٹریبیوشن میں اور 10 لوگوں نے کہا سی بڑا فیکٹر ہے اور 10 لوگوں نے پھر کہا کہ اے بڑا فیکٹر ہے تو اس نے ہمیں 66% رزلٹ نکال کے دیکھ دیے کنسسٹنٹ رزلٹ نہیں آئے تھے اس کے اندر کچھ لوگ کچھ اور کہہ رہے تھے کچھ لوگ کچھ اور کہہ رہے تھے اسی طرح کنسسٹنسی جو ہے وہ صرف رسپونڈنٹس میں نہیں ہوتی بلکہ اور بھی طرح پہ ہوتی ہے تو یہ ڈیٹیلز آج ہم دیکھیں گے کہ کوئی ریسرچ قابل اعتبار کیسے بنتی ہے ہم نے کیسے پروف کرنا ہوتا ہے کہ یہ جو ہم اپنی ریسرچ پیش کر رہے ہیں اپنے سپروائزر کے سامنے ایک جرنل کے سامنے کسی پیریوڈیکل کے سامنے کسی اور آڈینس کے سامنے تو کیا یہ ریسرچ ان کو کنونس کر لے گی کہ یہ قابل اعتبار ریسرچ ہے تو دو بیسیکلی کہہ لیں کہ ہیڈنگز ہوتی ہیں اس چیز کو پروو کرنے میں کہ آپ کی ریسرچ قابل اعتبار ہے ایک کو ہم کہتے ہیں ریلائبلٹی وچ ایگزامنز ویدر یو آر گیٹنگ کنسسٹنٹ انفارمیشن اور ویلیڈیٹی وچ ایگزامنز ویدر دا انفارمیشن یو آر گیٹنگ میجرز وٹ یو تھنک اٹ میجرز تو وہی میجر کرنا ہے جو آپ میجر کرنا چاہتے ہیں نمبر ایک اور نمبر دو کنسسٹنٹ انفارمیشن آنی چاہیے اب یہ بات تو سمجھ آتی ہے کہ وہی میجر کرنا چاہیے جو میجر کرنا ہے ٹھیک ہے لیکن کنسسٹنٹ کیسے آئے کیونکہ لوگ کی سچویشن تو مختلف ہوتی ہے وہ مختلف جواب دیتے ہیں تو اس کو ہم تھوڑی دیر میں دیکھیں گے لیکن اس جنرلی یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ویلیڈیٹی تو کسی نہ کسی طرح ہم نمبرز میں میجر کر لیتے ہیں لیکن ریلائبلٹی کو نمبرز میں میجر کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے کر لیتے ہیں اس کو بھی لیکن اٹ مے ناٹ بی ویری یوزفل ایدھر تو اس کے کانٹیکسٹ کو سمجھنا بہت ضروری ہے ریلائبلٹی پروو کرنے کے لیے اب ہم تھوڑی دیر میں دیکھتے ہیں تو پہلے دیکھتے ہیں ویلیڈیٹی کو کہ یہ کیا چیز ہے بیسیکلی ویلیڈیٹی کو آپ تین کہہ لیں کہ سب ہیڈنگز میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں ایک کانٹینٹ ریلیٹڈ ویلیڈیٹی یعنی آپ جو آپ کے کوشچنئر میں جو چیزیں ہیں دا کانٹینٹس آف یور انسٹرومنٹ ان میں ویلیڈیٹی ہے یا نہیں دوسری کرائیٹیرین ریلیٹڈ ویلیڈیٹی یعنی آپ نے جو کرائیٹیریا رکھا ہے چیزوں کو میجر کرنے کا وہ ٹھیک ہے کہ نہیں اور تھرڈلی کنسٹرکٹ ریلیٹڈ ویلیڈیٹی یعنی آپ نے جو ہائپوتھسز تھے آپ کے ان کے جو بڑے بڑے حصے تھے کنسٹرکٹس تھے جو ان
आप इनको ये भी कह सकते हैं कि आपके जो वेरिएबल्स थे इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट, वो वैलिडली मेजर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। यानी कि फ़र्ज़ करें आप मोटिवेशन मेजर करना चाहते थे और 6 सवाल आपने लिखे मोटिवेशन के बारे में, तो वो 6 के 6 मोटिवेशन ही मेजर कर रहे हैं कि नहीं? अगर कर रहे हैं तो फिर आपका मोटिवेशन का कंस्ट्रक्ट वैलिड है। इस तरह फिर इन सब तीनों पार्ट्स के सब पार्ट्स हैं जिनको मैं अभी क्विकली अगली कुछ स्लाइड्स में देखते हैं। तो व्हाट इज़ इम्पोर्टेंट टू टू रिमेंबर दैट हियर वी आर लुकिंग एट द एक्सटेंट टू विच आर रिसर्च वुड बी एक्सेप्टेड बाय द कम्युनिटी, द रिसर्च कम्युनिटी, और मे बी आर प्रोफेसर्स, और मे बी द ऑडियंस ऑफ अ कॉन्फ्रेंस, अ जर्नल। सो इट माइट बी अ रादर स्मॉल टॉपिक इन टर्म्स ऑफ द लेंथ ऑफ इट और द नंबर ऑफ स्लाइड्स ऑन दिस प्रेजेंटेशन, बट इट्स परहैप्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक इन टर्म्स ऑफ द क्वालिटी ऑफ द रिसर्च दैट यू आर प्रोड्यूसिंग। सो दैट इज़ द काइंड ऑफ इम्पॉर्टेंस यू शुड बी गिविंग टू वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी वैन यू आर डूइंग योर रिसर्च एंड ऑल्सो पर्टिकुलरली वैन यू आर राइटिंग योर थीसिस। सो लेट्स लुक एट कॉन्टेंट रिलेटेड वैलिडिटी फर्स्ट। क्या होता है जी कॉन्टेंट रिलेटेड वैलिडिटी? जैसा मैंने आपको कहा कि क्राइटेरियन रिलेटेड वैलिडिटी फर्स्ट। तो क्या होता है जी क्राइटेरियन रिलेटेड वैलिडिटी? इसके दो हिस्से होते हैं, एक को हम कहते हैं कंकरेंट वैलिडिटी और एक को कहते हैं प्रिडिक्टिव वैलिडिटी। अब ये थोड़ा थोड़ा ये चीज़ें एक दूसरे को जो अब जब हम आगे आएंगे तो ओवरलैप भी करेंगी और आई एम श्योर आप समझ जाएंगे कि ये ओवरलैप क्यों कर रही हैं। क्योंकि एक तरफ हम कह रहे हैं कॉन्स्ट्रक्ट की वैलिडिटी, फिर उसके अंदर कितने हिस्से हैं वैलिड हैं या नहीं, दूसरी तरफ हम कह रहे हैं कंटेंट रिलेटेड वैलिडिटी, तो कंटेंट भी तो कंस्ट्रक्ट के अंदर ही होता है। तो इस तरह आपको कुछ ओवरलैप्स नज़र आएंगे, लेकिन ऑब्वियसली इन ओवरलैप्स को रखने का मकसद जो है वो रिगर है, कॉम्प्रहेंसिवनेस है, कि हर तरह से हम प्रूव कर दें कि हमारी रिसर्च वैलिड भी है और रिलायबल भी है। तो कंटेंट कॉन्करेंट वैलिडिटी क्या होती है? बेसिकली एक्सटेंट टू विच स्कोर्स ऑन एन इंस्ट्रूमेंट आर रिलेटेड टू स्कोर्स ऑन अनदर ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड इंस्ट्रूमेंट एडमिनिस्टर्ड अप्रॉक्सीमेटली साइमल्टेनियसली और टू अ मेजरमेंट ऑफ सम अदर क्राइटेरियन दैट इज़ अवेलेबल एट द सेम पॉइंट इन टाइम एज द स्कोर्स ऑन द इंस्ट्रूमेंट। यानी आप कहें कि ये देखें मैंने एक ही क्लास के मास्टर्स इन इंजीनियरिंग मैनेजमेंट के दो स्टूडेंट थे, दोनों जो है आजकल स्टूडेंट्स हैं, दोनों ने वही कोर्स किए हैं जो एक ने वही कोर्स किए हैं जो दूसरे ने किए हैं, दोनों का तालीमी बैकग्राउंड भी मोर और लेस एक जैसा है, दोनों की अपीयरेंस भी मोर और लेस एक जैसी है, कपड़े भी एक जैसे पहने हुए थे। इन दोनों को मैंने भेजा और उस बंदे से ये पर्टिकुलर सवाल किया अलग अलग टाइम पे तकरीबन, यानी थोड़ा बहुत आगे पीछे, और इन दोनों को एक ही जवाब मिला। इसका मतलब है कि जो मैंने सवाल पूछा था वो कंकरेंटली वैलिड है, ठीक है जी, कि मोर और लेस एक ही जैसे तरीके से मैंने समझने की कोशिश की और एक ही बात दोनों दफ़ा निकली। इसको हम कहते हैं कंकरेंट वैलिडिटी। प्रिडिक्टिव वैलिडिटी क्या होती है? एक्सटेंट टू विच स्कोर्स ऑन एन इंस्ट्रूमेंट आर रिलेटेड टू स्कोर्स ऑन अनदर ऑलरेडी इस्टेब्लिश इंस्ट्रूमेंट एडमिनिस्टर्ड इन द फ्यूचर और टू अ मेजरमेंट ऑफ सम अदर क्राइटेरियन दैट इज़ अवेलेबल एट अ फ्यूचर पॉइंट इन टाइम एज द स्कोर्स ऑन द इंस्ट्रूमेंट। तो वो दोनों ऊपर जो हमने कंकरेंट की बात की वो मोर और लेस एक ही टाइम पे, ये वही चीज़ लेकिन बाद में होनी है, यानी इनमें टाइम डिफरेंस आ गया है। तो अभी यहाँ पे अगेन वही वाली बात जो हमने शुरू में की थी कि अब किसी भी रिसर्च की वैलिडिटी या रिलायबिलिटी देखते हुए हमें उसका कॉन्टेक्स्ट ज़रूर देखना पड़ता है, क्योंकि रिसर्चेस की सिचुएशंस मुख्तलिफ होती हैं। तो हमने अपने कॉन्टेक्स्ट में प्रूव करना होता है कि हम ठीक तरीके से रिसर्च कर रहे हैं और वही चीज़ मेजर कर रहे हैं जो मेजर करनी चाहिए। क्राइटेरियन रिलेटेड वैलिडिटी के बाद अगली हमारी वैलिडिटी थी कॉन्टेंट एंड कॉन्स्ट्रक्ट रिलेटेड वैलिडिटी, उनको देखते हैं क्या है। इसके अंदर जो मुख्तलिफ इसके सबसेट्स हैं उनमें पहला है फेस वैलिडिटी। फेस वैलिडिटी क्या होती है कि
कोई एक्सपर्ट आपके क्वेश्चनेयर को, आपके टूल को, या आपके रिसर्च करने के तरीके को देखे या सुने या ऑब्जर्व करे और कहे हाँ अपेरेंटली ये मुझे ठीक लग रहा है। तो इसको फिर लिखा हुआ ऐसे, एक्सटेंट टू विच द आइटम अपीयर्स रेलेवेंट, इम्पॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग टू द रिस्पॉन्डेंट एज जज्ड बाय एक्सपर्ट्स। ये एक्सपर्ट आपका प्रोफेसर भी हो सकता है, ये एक्सपर्ट कोई सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट भी हो सकता है, मैनेजमेंट रिसर्चेज में साइकोलॉजिस्ट भी काफ़ी दफ़ा होता है कि उनसे फेस वैलिडिटी ली जाती है इस टर्म्स में कि कहीं कोई साइकोलॉजिकल एंगल तो नहीं है, कोई ह्यूमन साइकोलॉजी का एंगल तो नहीं है इस सवाल को मेजर करने में। तो ये होती है फेस वैलिडिटी के ऑन द फेस ऑफ इट इट अपीयर्स वैलिड, और ये कौन कहेगा, ये कोई एक्सपर्ट कहेगा। दूसरी है आइटम वैलिडिटी। आइटम वैलिडिटी ये आइटम आइटम की ट्रांसलेशन हमारे आपके रिसर्च की ज़ुबान में है क्वेश्चन, जो आपका क्वेश्चनर होता है ना उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे सवाल होते हैं, तो उस एक एक क्वेश्चन को हम कहते हैं ये एक आइटम है। सो व्हाट इज़ आइटम वैलिडिटी, एक्सटेंट टू विच द स्पेसिफिक आइटम्स, यानी एक एक सवाल रिप्रेजेंट्स मेजरमेंट इन द इंटेंडेड कंटेंट एरिया, यानी वही सवाल मेजर कर रहा है जो कि जिस एरिया को मेजर करना चाह रहे हैं, सवाल उसी के बारे में है। अगेन इसमें आपके जहन में ऑब्वियसली ये सवाल आएगा कि आप एक ही चीज़ को मुख्तलिफ एंगल्स से मेजर करते हैं, यानी जब आप किसी से पूछते हैं कि तुम इस कंपनी में खुश हो कि नहीं, तो हो सकता है आप उसकी तनख्वाह के बारे में पूछें, उससे आपको पता चल जाए कि वो खुश है। हो सकता है आप उसके वर्किंग आवर्स के बारे में पूछें, वहाँ से आपको पता चल जाए। हो सकता है उसके बॉस के बिहेवियर के बारे में पूछें, हो सकता है वर्किंग इन्वायरमेंट के बारे में पूछें, हो सकता है ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में पूछें, वगैरह वगैरह वगैरह। तो आइटम वैलिडिटी का कॉन्सेप्ट ये है कि एक ही चीज़ को मुख्तलिफ तरीक़ों से मेजर किया जा सकता है। तो क्या वो सारे के सारे सवाल जो आपने अपने हिसाब से ये सोच के किया कि मैं मुख्तलिफ तरीक़ों से इस चीज़ को मेजर कर रहा हूँ, वो वही चीज़ मेजर कर रहे हैं कि नहीं? और ऑब्वियसली इसको इट गोज़ विदाउट सेइंग, कोरोलरी इसकी ये बनती है कि जितने भी मुमकिन तरीके हैं वो सारे मैंने ऐड कर दिए कि नहीं। हो सकता है कि मैं उससे उसके खुश होने के बारे में पूछूं, लेकिन एक इम्पॉर्टेंट आइटम छोड़ दूं कि उसको काफ़ी पैसे मिल रहे हैं कि नहीं, क्योंकि वो एक बड़ा इम्पॉर्टेंट आइटम है किसी भी जॉब पे खुश होने का। तो वही चीज़ें पूछनी हैं जो कि रिलेटेड हों कंस्ट्रक्ट से, यानी आइटम वही होने चाहिए जो कंस्ट्रक्ट मेजर करना चाहता है, और सारे के सारे भी होने चाहिए, उसमें से कुछ मिसिंग भी नहीं होना चाहिए। आइटम वैलिडिटी के बाद है जी सैम्पलिंग वैलिडिटी। तो ये वही ऊपर वाली बात जो हमने कही कि आइटम में एक एक सवाल को वैलिड होना चाहिए, और सैम्पलिंग वैलिडिटी में सारे के सारे सवाल आ जाने चाहिए, कोई मेजर सवाल मिस नहीं हो जाना चाहिए। यानी द एक्सटेंट टू विच द फुल सेट ऑफ आइटम्स दे सैम्पल द टोटल कॉन्टेंट एरिया। तो ये तीन हो गया जी कॉन्टेंट एंड कॉन्स्ट्रक्ट रिलेटेड वैलिडिटी के सबसेट्स। अब दो तीन है चीज़ें और है जिसको हमें देखना चाहिए। एक होता है सब्सटेंटिव वैलिडिटी। ये क्या चीज़ है सब्सटेंटिव वैलिडिटी, इसको आम जुबान में ये समझ लें कि क्या आप ठीक बंदे से सवाल पूछ रहे हैं कि नहीं। अब आप पूछना ये चाहते हैं कि आपके ख्याल में पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो अगले 5 साल में आपको किधर जाते हुए नज़र आ रही है, और जाके आप पूछ लें एक ऐसे बंदे से जिसको इकोनॉमी की अलिफ बे भी नहीं पता, तो फिर आपकी सब्सटेंटिव वैलिडिटी नहीं होगी। आप उस बंदे के पास नॉलेज स्किल्स और कुछ प्रोसेसेस होने चाहिए जिनसे वो आपको सही तरीके से बता सके कि पाकिस्तान की इकोनॉमी किस डायरेक्शन में जाएगी। तो सब्सटेंटिव वैलिडिटी क्या है, थियोरेटिकल एंड एम्पेरिकल एनालिसिस ऑफ द नॉलेज स्किल्स एंड प्रोसेसेस हाइपोथेसाइज्ड टू अंडरलाई रिस्पोंडेंट्स स्कोर्स, यानी आपने अज्यूम किया हुआ है कि मैं एक बंदे से पूछने जा रहा हूँ कि आपके ख्याल में एक एक बंदे की तनख्वाह ज़्यादा होना क्या
इस चीज़ का प्रिडिक्टर है कि वो खुश है अपनी कंपनी में। तो आपने अज्यूम किया हुआ है कि इस बंदे को पता होता है कि तनख्वाह क्या चीज़ है, इस बंदे को पता होता है कि कंपनी में खुश रहना क्या चीज़ होती है, ये कभी कंपनी में रहा भी हुआ है, इसने कभी तनख्वाह भी ली हुई है, कभी तनख्वाह दी हुई है। तो आपने हाइपोथेसाइज किया हुआ है कि रिस्पोंडेंट को ये सब पता है। तो अगर वो आपकी हाइपोथेसिस ही गलत हो, रिस्पोंडेंट को वो बातें ही नहीं पता जो आप उससे पूछना चाहते हैं, तो वहाँ पे सब्सटेंटिव वैलिडिटी फिर नहीं होगी, ये भी आपको प्रूव करना होगा। फिर उसके बाद है जी स्ट्रक्चरल वैलिडिटी। स्ट्रक्चरल वैलिडिटी क्या चीज़ है जी? अब आपने जैसे हमने बात की मोटिवेशन की कि एम्प्लॉई मोटिवेटेड है या नहीं, तो उसके बारे में ऑब्वियसली दुनिया जहान की किताबें और पेपर्स लिखे हुए हैं ऑलरेडी। तो ये कह लें कि लिटरेचर ने इस डोमेन में एक पूरी बॉडी ऑफ नॉलेज दी हुई है हमें। तो स्ट्रक्चर वैलिडिटी में हमें ये प्रूव करना होता है कि जो उस बॉडी ऑफ नॉलेज में मोटिवेशन के कंटेंट्स हैं, यानी दुनिया समझती है कि मोटिवेशन में ये 10 चीज़ें होती हैं, तनख्वाह, छुट्टी टाइम पे, बॉस, वगैरह वगैरह वगैरह, तो वो सारे आपने इंक्लूड कर लिए हैं कि नहीं, और मोर इम्पॉर्टेंटली प्रोपोर्शनली इंक्लूड कर लिए हैं कि नहीं। यानी ऐसा तो नहीं कि आपने 20 सवाल पूछे और उसमें से 16 खाली इस बारे में थे कि उसकी तनख्वाह ठीक है कि नहीं, और बाकी चीज़ों के बारे में टोटल मिला के 4 सवाल थे। तो प्रोपोर्शनल भी थे आप और आपने सारी की सारी चीज़ें इंक्लूड भी कर दी। इसको हम कहते हैं स्ट्रक्चरल वैलिडिटी। ये कैसे ऑब्टेन करते हैं, कैसे हासिल करते हैं ये वैलिडिटी? इसके लिए हम एक टूल यूज़ करते हैं जिसको हम EFA कहते हैं, या एक्सप्लोरेटरी फैक्टर एनालिसिस। ये एक कह लें कि क्वालिटेटिव, प्रेडोमिनेंटली क्वालिटेटिव टेक्निक है जिससे हम मुख्तलिफ तरीक़ों से किसी भी कंस्ट्रक्ट के मुख्तलिफ पार्ट्स को एनालाइज करने की कोशिश करते हैं कि वो कॉम्प्रहेंसिव हैं कि नहीं है। तो आपको अपने केस में स्ट्रक्चरल वैलिडिटी भी प्रूव करनी होती है। नेक्स्ट है जी कंपैरेटिव वैलिडिटी। कंपैरेटिव वैलिडिटी क्या है जी? कि आपने कुछ चीज़ों को, आपकी रिसर्च कुछ चीज़ों अपने रिसर्च को वैलिड प्रूव करने के लिए कुछ चीज़ों को कंपेयर करना होता है। तो इसके अंदर भी, इसके अंदर कुछ जगहों पे आपको 3 पार्ट्स इसके नज़र आएंगे, कुछ जगहों पे 4 पार्ट्स नज़र आएंगे, लेकिन मैंने दोनों को कंबाइन करके वो चारों लिख दी हैं ताकि आपका एक नॉलेज बेस जो है वो, आप कोई मुख्तलिफ चीज़ देखें तो वहाँ पे आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो। नॉर्मली कुछ वेबसाइट्स आपको या किताबें आपको बताएंगी कि कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी इसके 3 पार्ट्स हैं, और कुछ कहेंगी कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट और प्रिडिक्टिव 3 पार्ट्स हैं। प्रिडिक्टिव हमने पीछे भी देखा, यहाँ पे उसको थोड़े से एक और एंगल से देखेंगे। तो हम इन चारों को देख लेते हैं कि क्या चीज़ है। व्हाट इज़ कन्वर्जेंट वैलिडिटी? स्कोर्स यील्डेड फ्रॉम द इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंटरेस्ट बीइंग हाईली कोरिलेटेड विद स्कोर्स फ्रॉम अनदर इंस्ट्रूमेंट दैट मेजर्स द सेम कॉन्स्ट्रक्ट। यानी जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले 2 स्टूडेंट्स की बात की ना, कि वो मोर और लेस एक ही जैसे थे और उन्होंने जाके सवाल पूछा, तो ये उस तरह की चीज़ है कि 2 क्वेश्चनेयर थे, मुख्तलिफ थे, लेकिन एक ही तरह के थे। तो हमने उन दोनों से मेजर किया, जवाब एक ही आया। इन अदर वर्ड्स आप ये कह लें कि मैं पेशावर से लाहौर डेबू की बस पे गया, एक और बस है, एक और सिस्टम है, और फैसल मूवर्स की बस पे गया, आई होप कि पेशावर से यहाँ जाती होगी, तो और तरह की बस है और सिस्टम है, लेकिन एक ही रोड पे चल रही हैं और एक ही तरह की बसेस हैं। दोनों 4.5 घंटे में पहुँचे। इसका मतलब है कि पेशावर से लाहौर जाने में 4.5 घंटे लगते हैं बस पे। अब उसमें बसें मुख्तलिफ थीं, लेकिन वो मोर और लेस एक ही चीज़ को मेजर कर रहे थे, आपकी दोनों एक्टिविटीज़। तो इसको हम कहते हैं कन्वर्जेंट वैलिडिटी, के मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट्स थे लेकिन दोनों एक ही चीज़ मेजर करने के लिए बनाए गए थे, और देखिए उन्होंने वही जवाब निकाल दिया। इसका मतलब है माई रिसर्च हैज़ कन्वर्जेंट वैलिडिटी। अब इस कन्वर्जेंट का कह लें कि ऑपोजिट ये है डाइवर्जेंट वैलिडिटी। उसमें आप ऐसे करते हैं कि देखें, मैं डेबू पे बैठ के लाहौर से पेशावर गया, और एक और बंदा जो है वो साइकिल पे बैठ के
लाहौर से पेशावर गया। देखें, साइकिल और बस बहुत डिफरेंट होते हैं, इसलिए वो 20 घंटे में पहुंचा, मैं 4 घंटे में पहुंचा। इसका मतलब है डाइवर्जेंट वैलिडिटी है, जब आप किसी और बिल्कुल डिफरेंट चीज़ से इस चीज़ को मेजर करते हैं वो कुछ और आता है। इसका मतलब है मैं जिस चीज़ से कर रहा था वो चीज़ ठीक है। तो डाइवर्जेंट में आप उसी चीज़ को आप कह लें कि एक जिसको हम रिसर्च की ज़ुबान में कहते हैं एंटेथिकल एंगल से करते हैं और एक को कन्वर्जेंट एंगल से करते हैं, यानी एक जैसी चीज़ों को कंपेयर करके कहते हैं कि ये वैलिड है, और दूसरी तरफ मुख्तलिफ चीज़ों को कंपेयर करके प्रूव करते हैं कि देखें अलग अलग रिज़ल्ट आ रहे हैं, इसका मतलब है मेरा रिज़ल्ट वैलिड है। फिर है जी डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी। ये क्या है जी? वैलिडिटी स्कोर जनरेटेड फ्रॉम द इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंटरेस्ट बीइंग स्लाइटली बट नॉट सिग्निफिकेंटली रिलेटेड टू स्कोर्स फ्रॉम इंस्ट्रूमेंट दैट मेजर कॉन्सेप्ट्स थियोरेटिकली एंड एम्पिरिकली रिलेटेड टू बट नॉट द सेम एज कंस्ट्रक्ट ऑफ इंटरेस्ट। तो इसमें बेसिकली द वर्ड, ये जो इसका नाम है, इससे आपको समझ आनी चाहिए। डिस्क्रिमिनेंट या डिस्क्रिमिनेट करने का मतलब होता है कि दो चीज़ों में वाज़ह तौर पे फ़र्क करना, यानी हमने कन्वर्जेंट में और डाइवर्जेंट में एक जगह एक जैसी चीज़ें ली और कहा देखें एक ही जैसी चीज़ें एक ही जैसे रिज़ल्ट, इसका मतलब है रिज़ल्ट ठीक है, और दूसरी जगह हमने कहा देखें बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ें और बिल्कुल मुख्तलिफ रिज़ल्ट, इसका मतलब है वैलिड है। और ये डिस्क्रिमिनेंट जो है, ये इसके आप कह लें कि इन दोनों के बीच की चीज़ है कि रिलेटेड तो होते हैं दोनों लेकिन सिग्निफिकेंटली रिलेटेड नहीं होते। इसी तरह फिर उनके रिज़ल्ट भी रिलेटेड एक जैसे तो आ जाते हैं लेकिन सिग्निफिकेंटली करस्पॉन्ड नहीं करते, तो हम उससे प्रूव करते हैं कि ये डिस्क्रिमिनेंटली भी वैलिड है। और आखिरी चीज़ है प्रिडिक्टिव वैलिडिटी। प्रिडिक्टिव वैलिडिटी क्या चीज़ है कि मैं इस बच्चे की रनिंग की स्पीड मेजर कर रहा हूँ, इसका मतलब है ये अच्छा फुटबॉलर बन सकता है, यानी मैं प्रिडिक्ट कर रहा हूँ कि ये वाला मैंने कंस्ट्रक्ट मेजर किया है रनिंग स्पीड। रनिंग स्पीड फुटबॉल में बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, इसलिए ये प्रिडिक्टिवली वैलिड है कि ये बच्चा अच्छा फुटबॉल खेल सकेगा। सो ये लिखा हुआ क्या है, मीन्स दैट द इंस्ट्रूमेंट शुड हैव हाई कोरिलेशन विद फ्यूचर क्राइटेरियन। फॉर एग्जाम्पल अ स्कोर ऑफ हाई सेल्फ एफिकेसी रिलेटेड टू परफॉर्मिंग अ टास्क शुड प्रिडिक्ट द लाइकलीहुड ऑफ पार्टिसिपेंट कंप्लीटिंग द टास्क। ठीक है जी, तो कि आप उसका कोई प्रिडिक्टर बना लेते हैं, यानी सवाल ये है, जाहिर है फ्यूचर के सवाल का आप एग्जैक्ट जवाब तो नहीं दे सकते ना, जैसा हमने शुरू में बात की कि पाकिस्तान की इकोनॉमी 5 साल बाद कैसी रहेगी, तो उस अभी अभी उसका कोई मैथमेटिकल जवाब तो कोई आपको नहीं दे सकता क्योंकि वो वक्त ही नहीं आया। तो फिर आप उसके कोई प्रिडिक्टर्स देखते हैं, फिर आप कहेंगे कि मैं देखूंगा कि पहले 6 महीने में पाकिस्तान में न्यू जॉब्स कितनी क्रिएट हुई, फिर मैं देखूंगा एवरेज इनकम कितनी बढ़ी, फिर मैं देखूंगा जीडीपी ग्रोथ कितनी हुई, वगैरह वगैरह वगैरह। तो जब वो चीज़ें बढ़ रही हैं तो आप कहेंगे चूंकि ये चीज़ें बढ़ रही हैं तो आपने जो मुझसे सवाल पूछा था कि 5 साल बाद कैसी रहेगी, तो उनके लिए मेरे मेरे इस रिसर्च में प्रिडिक्टिव वैलिडिटी है। नेक्स्ट है जी आउटकम वैलिडिटी। आखिरी वैलिडिटी है आउटकम वैलिडिटी। ये क्या है कि आप इस चीज़ से प्रूव करते हैं कि इस चीज़ से अपनी रिसर्च को वैलिड प्रूव करते हैं कि इसने इंटेंडेड कंसीक्वेंसेस ही निकली, जो मैं चाह रहा था वही निकला। तो इस चीज़ को दो एंगल से देखा जा सकता है, एक ये कि इट्स अ वाइल्ड एग्जांपल लेकिन आपको बात आसान से समझ आ जाएगी, कि आप अपने क्वेश्चनेयर्स में पूछें कि लोग मोटिवेटेड हैं या नहीं, आपके सवालनामे का जवाब आए कि इस ऑर्गेनाइजेशन में 65% लोग मोटिवेटेड नहीं हैं, और 1 महीने बाद क्या हो कि वहाँ पे हड़ताल हो जाए, तो फिर आप कहेंगे देखें मेरा मेरी रिसर्च हैड स्ट्रॉन्ग आउटकम वैलिडिटी, मैंने प्रिडिक्ट किया था, मेरे क्वेश्चनर ने बताया था कि ये मोटिवेटेड नहीं है, और एक्चुअली क्या हुआ 15 दिन बाद वहाँ पे हड़ताल हो गई, तो दिस इज़ माई
آؤٹ کم ویلیڈیٹی، یہ ایک پرسپیکٹیو ہے. اور دوسرا یہ لکھا ہوا ہے انٹینڈیڈ اینڈ ان انٹینڈیڈ کنسیکوینسز آف یوزنگ دا انسٹرومنٹ. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ریسرچ کرنا اٹ سیلف کسی آؤٹ کم کے لیے ہوتا ہے. ایک آرگنائزیشن ہے جس میں کوئی کبھی کسی سے پوچھتا ہی نہیں ہے کہ مجھے بتاؤ تم خوش ہو یا نہیں، تو وہ وہاں پہ ایک اور امپلائیز کا بیہیویئر ہوگا. لیکن آپ ایک دن ایز اے اونر آف اے بزنس آپ کہیں میں آج اپنے لوگوں سے پوچھوں گا کہ بتاؤ تم خوش ہو یا نہیں، تو وہ ایکچولی آپ کی ایک صرف یہ پوچھنا ان اٹ سیلف ایک اس کی ایک انٹینڈیڈ آؤٹ کم ہے کہ آپ ان کو میسج دے رہے ہیں کہ آپ یو آر کنسرنڈ اباؤٹ دس، اور یہ آخر میں پھر چیزیں ٹھیک ہوں گی، وہ جو آپ کو فیڈ بیک دیں گے وہ چیزیں امپروو ہوں گی. تو اگر آپ یہ کریں اور چیزیں امپروو ہوں تو یہ بھی ایک آؤٹ کم ویلیڈیٹی ہے. تو آؤٹ کم ویلیڈیٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ کہ کسی کنسیکوینس سے، کسی چیز کے سامنے آنے سے یہ پروو ہو جائے کہ جو آپ نے ریسرچ کی تھی وہ ٹھیک تھی. اور ایک چیز جو کہ پرابلی نہ ویلیڈیٹی میں آتی ہے نہ ٹوٹلی نہ ریلائبلٹی میں آتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں جنرلائزبلٹی. جنرلائزبلٹی اس کے بھی نام سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ کیا آپ کے رزلٹس کو جنرلائز کیا جا سکتا ہے کہ نہیں. میں نے ریسرچ کی کہ لاہور میں ٹریفک کا لوگ 10 میں سے 7 نمبر ہیں ان کے، کہ وہ ٹریفک کے سگنلز وغیرہ کا کتنا دھیان رکھتے ہیں. یہ ریسرچ کی میں نے لاہور میں، لیکن میرا جو سیمپل تھا وہ اب یہ بڑا کلیئر نہیں ہے کہ وہ لاہور کے کن ایریاز میں تھا. تو پھر میں آخر میں کلیم کروں گا کہ یہ پورے لاہور کے لیے جنرلائزیبل ہے یا نہیں. اس چیز کو کہتے ہیں جنرلائزیبلٹی. تو آپ کو اپنی اس کو یہ چیز یاد رکھیں کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ اچھی ریسرچ جنرلائزیبل ریسرچ ہو اور جو جنرلائزیبل نہ ہو وہ بری ریسرچ ہو. صرف اتنا ہے کہ آپ نے ایز ریسرچر بڑا کلیئرلی بتانا ہے کہ آپ کی ریسرچ جنرلائزیبل ہے یا نہیں ہے. تو آپ نے آخر میں لکھنا ہوتا ہے کہ میں نے چونکہ یہ ریسرچ لاہور کے پوش ایریاز میں کی تھی تو شاید یہ لاہور کے سببز میں جنرلائزیبل نہ ہو، شاید یہ لاہور کی اولڈ سٹی میں جنرلائزیبل نہ ہو، وہاں پہ شاید آپ کو یہ 7 کا سکور نہ مل سکے، یا لاہور کے کینٹ ایریا میں شاید 7 سے بھی زیادہ مل جائے. تو آپ نے وہاں پہ پھر کلیئرلی لکھنا ہوگا کہ کس حد تک آپ کی ریسرچ جنرلائزیبل ہے. تو یہ تھی جی ریلائبلٹی، یہ تھی جی ویلیڈیٹی. اب ہم آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ریلائبلٹی کیا چیز ہے، جو کہ دوسرا پارٹ ہے جس کو ہم نے کہا تھا کہ یہ کنسسٹنسی چیک کرتی ہے. اب ریلائبلٹی کی بھی بہت ساری ٹائپس ہیں، لیکن جو ہم ابھی دیکھ رہے ہیں اور جو سب سے بڑی بڑی ٹائپس ہیں وہ ہیں ٹیسٹ ری ٹیسٹ ریلائبلٹی، پیرلل فارمز ریلائبلٹی، انٹر ریٹر ریلائبلٹی، اور انٹرنل کنسسٹنسی ریلائبلٹی، جس کے دو طریقے ہیں یا دو سب پارٹس ہیں، ان دونوں کو ہم دیکھتے ہیں. تو پہلے ٹیسٹ ری ٹیسٹ ریلائبلٹی کیا ہے جی؟ When researchers measure a construct that they assume to be consistent across time, then the scores they obtain should also be consistent across time. یعنی آپ کہتے ہیں کہ یہ میں آپ کو کنفرم بتا رہا ہوں کہ لاہور کے لوگ تقریباً 70% اشاروں کا خیال رکھتے ہیں، اور یہ ایسا ہی ہوتا ہے، یہ کئی سالوں سے ایسا اور آگے بھی ایسا ہی ہوگا. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ آج بھی چیک کر لیں تو مور اور لیس 7 آئے گا، اور 3 مہینے بعد بھی چیک کر لیں تو مور اور لیس 7 آئے گا. اس کو ہم کہتے ہیں ٹیسٹ ری ٹیسٹ ریلائبلٹی، یعنی آج ٹیسٹ کر لو اور پھر 2-4 مہینے بعد پھر ری ٹیسٹ کر لینا. اگر دونوں رزلٹ سیم آ گئے تو یہ ٹیسٹ ری ٹیسٹ ریلائبلٹی پروو ہو جائے گی. جیسے فار ایگزامپل ایک چیز ہے انٹیلیجنس. اب آپ کی عمر 30 سال ہے تو یہ مور اور لیس ریلائبلی کہا جا سکتا ہے کہ اگر میں آج آپ کی انٹیلیجنس ٹیسٹ کروں اور مہینے بعد ٹیسٹ کروں، کوئی بھی انٹیلیجنس کا ٹیسٹ لوں، تو زیادہ فرق نہیں ہونا چاہیے. آپ کا IQ اسکور اگر آج 120 آیا ہے تو مہینے بعد بھی مور اور لیس یہی آنا چاہیے، اینڈ سو آن. تو ٹیسٹ ری ٹیسٹ ریلائبلٹی ان کیسز میں امپورٹنٹ ہے جہاں پہ آپ کا ٹائم کے اوپر کسی آؤٹ کم کے کنسسٹنٹ ہونے کا کلیم ہو.
तो आप बेसिकली फिर क्या करते हैं कि टाइम ए पे टेस्ट कर लेते हैं और टाइम बी पे टेस्ट करते हैं, उन दोनों को कोरिलेट करते हैं और आप बताते हैं कि देखें दोनों रिजल्ट स्टेबल हैं। सो आई हैव टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी। अगेन ये चीज़ मैं एम्फसाइज करूँगा यहाँ पे कि ज़रूरी नहीं है कि अच्छी रिसर्च टेस्ट रीटेस्ट रिलायबल हो। हो सकता है आप एक ऐसी चीज़ को रिसर्च कर रहे हो जो ओवर टाइम स्टेबल होती ही नहीं है, वो बदल जाती है। आप लोगों की हाइट, ग्रोइंग लोगों की हाइट मेजर करेंगे तो वो तो बढ़ेगी, वो तो टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी नहीं होगी। वहाँ पे आपको प्रिडिक्टिव वैलिडिटी देखनी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा कि देखिए मैंने 12 साल पे देखा, 14 साल पे देखा, तो चूँकि 12 से 14 में ग्रोथ होती है इसलिए इसकी हाइट 4 इंच बढ़ गई। तो आप ज़रूरी नहीं है कि टेस्ट रीटेस्ट रिलायबिलिटी अच्छी रिसर्च ही हो, वो डिपेंड करता है आपके कॉन्टेक्स्ट पे। तो जो हमारी शुरू वाली बात, रिसर्च का वैलिड और रिलायबल होना इंतहाई कॉन्टेक्स्चुअल है। आपने देखना है कि आपके कॉन्टेक्स्ट में कौन से टेस्ट वैलिडिटी और रिलायबिलिटी के सबसे अप्रोप्रिएट हैं और सिर्फ उनको करना है। जितने ज़्यादा टेस्ट आपको लागू होते हैं वो सारे के सारे टेस्ट करें ताकि पढ़ने वाले को पता चले कि आपने अपनी रिसर्च की काबिल एतबार होने पे काफ़ी ध्यान दिया। टेस्ट रीटेस्ट के बाद दूसरी थी जी पैरेलल फॉर्म्स रिलायबिलिटी। पैरेलल फॉर्म्स को आप ऐसे समझ लें कि आप एक ही ग्रुप पे या एक ही इंडिविजुअल पे दो मुख्तलिफ टेस्ट्स करें लेकिन वो टेस्ट एक ही चीज़ मेजर कर रहे हो। जैसे आप देखना चाहते हैं कि बच्चे को बुखार है कि नहीं, तो आप उसके माथे पे हाथ लगाएं, अगर वो गर्म है तो आप कहें कि देखें बुखार है बिल्कुल, और साथ ही थर्मामीटर से मेजर करें, वहाँ पे भी 100 आ रहा हो तो वहाँ भी बुखार आ रहा होगा। तो आपने पैरेलल फॉर्म से उसको मेजर किया, यानी एक दो चीज़ें जो मुख्तलिफ थी वो एक ही चीज़ को आपने मेजर किया और प्रूव किया कि देखें चूंकि इन दोनों से पता चला है इसलिए मेरी रिसर्च ठीक है। तो पैरेलल फॉर्म्स रिलायबिलिटी रिलेट्स टू अ मेजर दैट इज़ ऑब्टेन्ड बाय कंडक्टिंग असेसमेंट ऑफ द सेम फिनोमेना विद द पार्टिसिपेशन ऑफ द सेम सैम्पल ग्रुप वाया मोर देन वन असेसमेंट मेथड। या जो आपके सामने जो लिखा हुआ है, एडमिनिस्ट्रिंग डिफरेंट वर्जन ऑफ एन असेसमेंट टूल, Both versions must contain items that probe the same construct, skill, knowledge base, etc. to the same group of individuals. The scores of the two versions can then be correlated in order to evaluate the consistency of results across alternative versions. To iska example hum kya keh sakte hain, for example the level of employee satisfaction of ABC company may be assessed with questionnaires, in-depth interviews and focus group. और फिर इन तीनों के आप रिजल्ट्स को ले लें और इनको कंपेयर कर लें। तो अगर तीनों चीज़ें आपको मोर और लेस एक ही तरफ पॉइंट कर रही हैं तो फिर आप कह सकेंगे कि मेरी रिसर्च जो है वो रिलायबल है और इसके अंदर पैरेलल फॉर्म्स रिलायबिलिटी है। अगली चीज़ है जी इंटर रेटर रिलायबिलिटी। इसको सिंपली ये समझ लें कि एक से ज़्यादा लोग रेट करें किसी चीज़ को और एक ही जैसा रेट करें, मुख्तलिफ जजेस हों जो आपकी रिसर्च को रेट करें और वो सारे कहें कि जी हाँ ऐसा ही है कि एक बच्चा स्पीच कर रहा है। फ़र्ज़ करें चार जज थे, एक आपको पता है जब स्पीचेस के जज आते हैं तो उनकी मुख्तलिफ स्पेशलिटीज़ होती हैं, लेकिन वो सारे के सारे कहें कि यस 9 out of 10। तो इस फिर जो बच्चे को आप अवार्ड करेंगे कि ही इज़ द और शी इज़ द बेस्ट स्पीकर, तो उसके अंदर इंटर रेटर रिलायबिलिटी होगी। तो ये कह लें कि एज द नेम इंडिकेट्स दिस रिलायबिलिटी रिलेट्स टू द मेजर ऑफ सेट्स ऑफ रिजल्ट्स ऑब्टेन्ड बाय डिफरेंट असेसर्स यूजिंग सेम मेथड्स। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि मेथड उनके अलग नहीं होने चाहिए, कोई वो जो फॉर्म उन्होंने फिल किया या जो भी था वो एक ही होना चाहिए। Benefits and importance of assessing inter-rater reliability can be explained by referring to subjectivity of assessments. यानी inter-rater करते क्यों हैं, हम क्यों करना कहना चाह रहे हैं कि inter-rater reliability थी। Generally उन जगहों पे हम ये करते हैं जहाँ पे assessment थोड़ी सी subjective होती है, यानी उसमें ख़तरा ये होता है कि इसके बारे में एक बंदा कहीं कुछ और तो नहीं कह देगा और दूसरा कुछ और तो नहीं कह देगा। Subjective चीज़ें,
वहाँ पे इंटरेटर रिलायबिलिटी अगर प्रूव हो जाए तो इसका मतलब होता है कि आपकी रिसर्च बहुत अच्छी चीज़ है। फॉर एग्जांपल एग्जांपल ले लेते हैं, अगेन वही पीछे वाली, लेवल ऑफ एम्प्लॉइज मोटिवेशन एट ABC कंपनी। इट कैन बी असेस्ड यूजिंग ऑब्जर्वेशन मेथड बाय टू डिफरेंट असेसर्स एंड इंटरेटर रिलायबिलिटी रिलेट्स टू द एक्सटेंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन द टू असेसमेंट्स। तो ये दोनों ने असेस किया लेकिन मेथड एक ही था, और इसके दरमियान फिर हम देखेंगे कि कितना फ़र्क आया, और उससे हमें पता चलेगा कि इंटररेटर रिलायबिलिटी है कि नहीं है। अगला है जी और आखिरी, इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी। ये क्या है जी, इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी? द डिग्री टू विच डिफरेंट टेस्ट आइटम्स दैट प्रोब द सेम कॉन्स्ट्रक्ट प्रोड्यूस सिमिलर रिजल्ट्स। तो जो हमने शुरू में एक एग्जांपल दी थी कि एक एम्प्लॉई क्या अपनी ऑर्गेनाइजेशन में खुश है, तो हमने कहा कि हम देखेंगे इसकी तनख्वाह, इसकी वर्किंग एनवायरनमेंट, इसका बॉस, इसकी ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह वगैरह। तो अगर वो सारी चीज़ें बता रही हैं कि ये खुश नहीं है, यानी तनख्वाह भी कम है, ग्रोथ अपॉर्चुनिटी भी नहीं है वगैरह वगैरह, तो हम कहेंगे इस रिसर्च में इंटरनल कंसिस्टेंसी थी। तकरीबन सारे रिज़ल्ट ही बता रहे हैं कि ये एम्प्लॉई खुश नहीं था। सो बेसिकली इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी इज़ अप्लाइड टू असेस द एक्सटेंट ऑफ डिफरेंसेस विद इन द टेस्ट आइटम्स। और टेस्ट आइटम्स कौन से? दैट एक्सप्लोर द सेम कॉन्स्ट्रक्ट प्रोड्यूस, यानी ये जो टेस्ट आइटम, ऐसा नहीं कि आप सवाल नंबर एक और सवाल नंबर 20 को कंपेयर करना शुरू कर दें, बल्कि वो सवाल जो सिर्फ मोटिवेशन के लिए ही आपने बनाए थे उनको आपस में कंपेयर करके देखें कि वो उनमें से रिज़ल्ट उनके एक जैसे आ रहे हैं कि नहीं। अब इसके दो फॉर्मेट्स होते हैं, एक को हम एवरेज इंटर आइटम कोरिलेशन कहते हैं और एक को स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी कहते हैं। अगली स्लाइड्स पे इसको देखते हैं, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आपको मैं जस्ट, आप लोगों ने काफ़ी बार किया भी होगा और वो मैं आपको रिमाइंड कराना चाह रहा हूँ कि इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी का जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला टेस्ट या टूल है उसको हम कहते हैं क्रॉनबाख्स अल्फा। क्रॉनबाख्स अल्फा इट इज़ द मोस्ट कॉमनली यूज्ड टेस्ट टू डिटरमिन द इंटरनल कंसिस्टेंसी ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट। आपने काफ़ी बार आई एम श्योर किया होगा। इस टेस्ट में हम क्या करते हैं कि द एवरेज ऑफ ऑल कोरिलेशंस इन एवरी कम्बिनेशन ऑफ स्प्लिट हाफ्स इज डिटरमिंड। 10 रिस्पोंडेंट ने जवाब दिया, उनमें 5 के रिस्पांस को एक तरफ कर दें, 5 को एक तरफ कर दें, और मुख्तलिफ कम्बिनेशंस में उनके कोरिलेशंस बनाएं, और इसकी बेस पे आप फिर देखते हैं कि इसका एक एक वन और ज़ीरो और वन के दरमियान एक नंबर निकालते हैं, और अगर वो नंबर 0.7 या उससे ऊपर हो तो आप कहते हैं कि मेरे क्वेश्चन में इंटरनल कंसिस्टेंसी है, या इसका क्रॉनबाख अल्फा 0.7 से ऊपर है, इसलिए माय रिसर्च इज़ रिलायबल। अब इसमें सिर्फ एक चीज़ याद रखने वाली है कि इंस्ट्रूमेंट्स विद क्वेश्चंस दैट हैव मोर देन 2 रिस्पॉन्स कैन बी यूज्ड इन दिस टेस्ट, यानी कि बहुत कम अगर रिस्पोंडेंट्स हों और एक कॉन्स्ट्रक्ट में बहुत कम आइटम हो, तो फिर आप ऑब्वियसली यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो मुख्तलिफ चीज़ों को कंपेयर करता है, स्प्लिट हाफ्स करके कंपेयर करता है, तो कंपेयर करने के लिए काफ़ी आइटम होंगे तभी कंपेयर कर सकेगा। इसके जो दो आपने देखे फॉर्मेट्स, यानी एवरेज इंटर आइटम कोरिलेशन और स्प्लिट हाफ, ये क्या है इनको क्विकली देखते हैं। एवरेज इंटर आइटम कोरिलेशन क्या होता है? ऑब्टेन्ड बाय टेकिंग ऑल ऑफ द आइटम्स ऑन अ टेस्ट दैट प्रूव द सेम कॉन्स्ट्रक्ट, डिटरमिंग द कोरिलेशन कोफिशिएंट ऑफ ईच पेयर ऑफ आइटम्स एंड फाइनली टेकिंग द एवरेज ऑफ ऑल दीज कोरिलेशन कोफिशिएंट्स। तो आप एक एक आइटम को पेयर्स में, उसके रिस्पॉन्स को पेयर्स में ले लेते हैं और उनके कोरिलेशन देखते हैं, और फिर आखिर में सब कोरिलेशन का एवरेज ले लेते हैं। तो इससे आपको एवरेज इंटर आइटम कोरिलेशन मिल जाता है। यानी मैंने एक सवाल पूछा 50 लोगों से,
सॉरी एक कंस्ट्रक्ट के बारे में सवाल पूछे 50 लोगों से, क्वेश्चन नंबर 1 था और क्वेश्चन नंबर 2 था। तो मिस्टर ए का जवाब क्वेश्चन 1 को और मिस्टर ए का ही जवाब क्वेश्चन 2 को, वो एक पेयर बन गया। अब इन इन पेयर का मैं कोरिलेशन देखूंगा, फिर मिस्टर बी के इसी पेयर का कोरिलेशन देखूंगा, फिर मिस्टर सी के इसी पेयर के कोरिलेशन देखूंगा और इन कोरिलेशंस का एवरेज ले लूँगा। इससे जो नंबर आएगा वो एवरेज इंटर आइटम कोरिलेशन कहलाएगा। और दूसरा है जी स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी। स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी क्या है? जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा कि आपके जितने भी आइटम्स हैं उनके उनके जवाबों को पहले आइटम्स को, यानी 6 आइटम थे फर्स्ट करें कॉन्स्ट्रक्ट में, तो 3 इधर रख लिए 3 इधर और इन दोनों को आपस में कंपेयर कर लिया कि ये कितना है, किस तरह जवाब बना रहे हैं, और फिर उनके आइटम्स को, तो फिर ये लिखा हुआ कि आपके सामने स्प्लिटिंग एंड हाफ ऑल आइटम्स ऑफ अ टेस्ट दैट आर इंटेंडेड टू प्रूव द सेम एरिया ऑफ नॉलेज इन ऑर्डर टू फॉर्म 2 सेट्स ऑफ आइटम्स। यानी एक मेरा कॉन्स्ट्रक्ट था मोटिवेशन, 10 आइटम रखे मैंने उनके अंदर, तो 5 के जवाबों को अलग कर लूँगा, 5 के जवाबों को अलग कर लूँगा और देखूँगा इनका आपस में क्या रिलेशन है। तो द एंटायर टेस्ट इज एडमिनिस्टर्ड टू अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, द टोटल स्कोर फॉर ईच सेट इज़ कंप्यूटेड एंड फाइनली द स्प्लिट हाफ रिलायबिलिटी इज ऑब्टेन्ड बाई डिटर्मिनिंग द कोरिलेशन बिटवीन द 2 सेट स्कोर्स। अब ऑब्वियसली आपके जहन में ये ख्याल आ रहा होगा कि अगर 10 आइटम हैं तो मैं 1, 2, 3, 4, 5 को एक सेट में रखूं या 1, 4, 6, 3, 9 को एक सेट में रखूं। तो इस पे सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, जो स्टैट्स के सॉफ्टवेयर होते हैं मिनिटैब या SPSS की तरह के, वो तमाम कम्बिनेशंस को स्प्लिट हाफ करते हैं और आपको रिज़ल्ट देते हैं। तो इस तरह फिर आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव रिज़ल्ट मिल जाता है। तो ये था जी आर डिस्कशन ऑन वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी। आई होप यू लर्नड न्यू थिंग्स टुडे और इसको आप अपने रिसर्च में अप्लाई करेंगे। इस टॉपिक पे हमारे ग्रुप पे एक फाइल पड़ी हुई है जिसका यही नाम है वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी, उसको आपने पढ़ना है। वो इन्हीं चीज़ों का जो मैंने आज आपके साथ डिस्कस की एक सिंप्लीफाइड वर्जन है, तो उसको गौर से पढ़ लें। मोर और लेस यही चीज़ें शायद किसी और लैंग्वेज में, शायद इसी लैंग्वेज में जो मैंने बोली है वहाँ पर लिखी होंगी, तो दैट विल हेल्प यू लॉट विद योर एग्ज़ाम्स। इन स्लाइड्स को भी देखें, मेरी डिस्कशंस को भी देखें और उस हैंडआउट को भी देखें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम नए लेक्चर के साथ मिलते हैं। सी यू।